ये हमारा दूध मलाई चिकन वाइट ग्रेवी बनके तैयार है। देखो कितना वाइट दिख रहा है, बिल्कुल दूध के जैसा हमने बताया था वैसा ही दूध के जैसा दिख रहा है। बहुत ही अच्छा बना हुआ है। देखो दूध के जैसा एकदम वाइट दिख रहा है। ये आज मैं आप लोग को बताऊंगा दूध मलाई चिकन कैसे बनाते हैं। बिल्कुल नया तरीका है, नई रेसिपी है। मलाई के ऊपर तो बहुत सारी रेसिपी, बहुत सारा चिकन बना हुआ है, लेकिन मैं थोड़ा हट के बनाऊंगा दूध मलाई चिकन। तो ये हमने इसमें लिया हुआ है मगज है और काजू है और तिल है, और इसको हमने अच्छे से धो लिया है। और मैं इसमें थोड़ा सा प्याज डालता हूँ। तो ये हमने थोड़ा सा प्याज डाल दिया इसमें। तो ये मैं इसमें डालता हूँ पानी, वाटर। तो इसमें हमने वाटर डाल दिया है, पानी। और मैं इसको ज़्यादा टाइम तक बॉईल करूँगा ताकि अच्छे से हो जाए। और हम लोग बना रहे हैं दूध मलाई चिकन, एकदम दूध के जैसा वाइट रहेगा। तो इसको मैं पहले बॉईल कर लेता हूँ, फिर मिक्सर में इसको बारीक पीसूँगा, एकदम बारीक। हाँ, ये हमने लिया है चिकन, 7 किलो चिकन है। और हमने इसको 5-6 बार अच्छे से धो के इसको वाइट कर दिया है एकदम से। और मैं इसमें डालता हूँ नमक। मैं डालता हूँ अदरक लहसुन का पानी। मैं डालता हूँ तेल। तो इसको मैं अब इसमें पानी डाल के इसको मैं बॉईल कर लेता हूँ। हाफ डाउन करूँगा क्योंकि चिकन है, इसका पीस टूट जाएगा। तो मैं थोड़ा सा इसको हाफ डाउन बॉईल कर लेता हूँ, थोड़ा पानी डाल के, ज़्यादा पानी नहीं डालूँगा। ये मैं डालता हूँ इसमें पानी थोड़ा ही डालो, इतना पानी डालो कि उसमें चिकन बॉईल हो जाए। हाँ, तो इतना पानी हमने डाल दिया। इसको मैं हाफ डाउन बॉईल कर लेता हूँ। तो ये हमने इसमें पतीले में डाल दिया तेल और डाला हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और 2 मिनट तक भून लिया इसको। अब मैं डालता हूँ काजू, मगज और तिल जो हमने अच्छे से बॉईल करके पीस के रखा है, वो मैं डालता हूँ इसमें। तो इसको मैं 10 मिनट तक भूनते रहूँगा अच्छे से। स्लो आंच पे इसको भूनना है। हमने काजू को अच्छे से 10 मिनट तक भून लिया है, तिल, काजू, मगज। और मैं डाल रहा हूँ जो हमने चिकन बॉईल करके रखा था, वो मैं डाल रहा हूँ इसमें। तो ये हमने चिकन इसमें डाल दिया है। तो ये देखो हमने चिकन डाल दिया, कितना वाइट दिख रहा है ना। तो अभी मैं बता देता हूँ कि जो चिकन जो हमने बॉईल किया है, इसके लिए बॉईल किया है कि जो चिकन का स्टॉक होता है, जो चिकन का पानी रहता है, चिकन जिसमें हम बॉईल करते हैं, तो सारा टेस्ट उसी में होता है। तो इसके लिए हम चिकन बॉईल करके डालें इसमें। बहुत सारे लोगों का दिमाग चलेगा कि मैं फ्राई करके भी बना सकता हूँ। ऐसा फ्राई करके भी बना सकते हैं, पर जो बॉईल करोगे तो वो टेस्ट अलग रहेगा क्योंकि उसमें चिकन का स्टॉक है, पानी है। और फ्राई करोगे तो आपको चिकन का स्टॉक, पानी नहीं मिलेगा। तो ये इसको मैं तेज़ आंच पे थोड़ा इसको हिला लेता हूँ, थोड़ा पानी वगैरह ऐड करता हूँ इसमें, थोड़ा नमक डालता हूँ इसमें मैं। तो ये हमने थोड़ा सा इसमें पानी ऐड किया है और नमक भी डाल दिया। अब मैं इसमें डालता हूँ दूध, मिल्क। आधा हमने इसमें दूध लिया, आधा हमने लिया है नारियल का बुरादा, खमन, उसका हमने मिक्सर में पीस के उसका दूध बनाया है, उसको डाला है। तो हमने इसमें दूध भी डाल दिया। देखो कितना और भी वाइट हो गया। हाँ, बहुत ज़्यादा सफ़ेद हो गया है, बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद हो गया, दूध की इतना सफ़ेद हो गया है, देखो। और अब मैं इसमें डालता हूँ मलाई, दूध की जो मलाई होती है। तो उसको हमने चम्मच से अच्छे से हिला लिया है और फिर मैं वो डालता हूँ इसमें। यह है मलाई। तो हम लोग बना रहे हैं दूध मलाई चिकन वाइट ग्रेवी। और ये आप लोग भी बहुत अच्छा ट्राई करो।
शादी में, बड़ी बड़ी पार्टी, छोटी पार्टी, किसमें भी बना सकते हो। दूध मलाई चिकन बहुत ही अच्छा बनता है। ये मैं तीसरी बार बना रहा हूँ। बहुत सारे लोगों ने बोला कि हमको दूध मलाई चिकन खाना है, तो इसके लिए मैं बना रहा हूँ ये, और बहुत ही अच्छा बनता है। मैं तीसरी बार बना रहा हूँ इसको। हमने छोटा चम्मच 2 चम्मच हरी मिर्ची डाल दिया है और नमक डाल दिया है। दूसरा हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला है। बन गया है। मैं इसका धुंगार भी करूँगा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। धुंगार किया है, देखो कितना धुआं भरा हुआ है इसके अंदर, बहुत अच्छा। तो ये हमारा दूध मलाई चिकन वाइट ग्रेवी बनके तैयार है। देखो कितना वाइट दिख रहा है, बिल्कुल दूध के जैसा, जैसा हमने बताया था वैसा ही दूध के जैसा दिख रहा है। बहुत ही अच्छा बना हुआ है। देखो दूध के जैसा एकदम वाइट दिख रहा है। तो हमने जो वीडियो में दिखाया हमने उतना ही डाला। आप लोग को चाहिए तो आप लोग खड़ा मसाला थोड़ा थोड़ा डाल सकते हैं। आप लोग पिसा हुआ मसाला भी डाल सकते हैं, आप लोग के ऊपर है। लेकिन हमने कुछ भी नहीं डाला। देखो इसमें कोई खड़ा मसाला नहीं दिख रहा है और ना ही इसका कलर चेंज हुआ है। एकदम वाइट है, एकदम से वाइट है। देखो जैसा हमने बताया था वैसा ही वाइट बना हुआ है। तो लोग फूड वीडियो जो है बनाना बहुत ही मुश्किल है, अपलोड करना, उसमें 2-3 घंटे लग जाते हैं। तो आप लोग को अगर किसी ने बोला कि दूध मलाई चिकन बनाओ, तो अभी आप लोग को नहीं पता। आप लोग यूट्यूब पे आए और आपने सर्च किया दूध मलाई चिकन, तो आपको वीडियो मिल गई खान कुकिंग चैनल की। आपने वीडियो देखा और आपने दूध मलाई चिकन बनाया, आपकी तारीफ़ भी हुई, बहुत सारे लोग खुश भी हुए, बहुत अच्छा बना। तो हमारा आप लोग से रिक्वेस्ट है कि कोई भी फूड का अगर वीडियो है, कोई भी फूड का अगर चैनल है, कुकिंग चैनल है, तो आप लोग को हेल्प मिलता है। आप लोग वीडियो देखकर खाना बना लेते हैं, तो उस चैनल को, उस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो